हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपको बताने वाला हूँ कि क्लैश ऑफ क्लैंस के ब्रोकन बोट को कैसे हम रीबिल्ड कर सकते हैं। और दोस्तों, अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है तो आप जल्दी सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आपको अगर और भी गेम के हेल्प चाहिए तो आप चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। मैं क्लैश ऑफ क्लैंस के बारे में नहीं बताता, मैं बहुत सारे गेम के बारे में बताता हूँ। बस आप कमेंट में लिख दीजिए कि आपको कौन से गेम का हेल्प चाहिए। तो चलिए दोस्तों, अपने क्लैश ऑफ क्लैंस को ओपन करते हैं। दोस्तों, इसमें थोड़ा टाइम लगता है। दोस्तों, थोड़ा वेट कर लीजिए आप। दोस्तों, इस क्लैश ऑफ क्लैंस में थोड़ा देर लगता है क्योंकि ये अपडेट हो चुका है। देखिए, आपके सामने ऐसा खुल जाएगा। तो मैंने जब बोर्ड को रीबिल्ड कर चुका है तो चलिए बोर्ड पर क्लिक कर दीजिए आप। फिर आप यहाँ पे आ जाएंगे। आपको मैं जेम माइनर दिखा देता हूँ। देखिए, ये जेम माइनर है। आप इसे रीबिल्ड करिए और जेम्स जो रहते हैं आपको मिलते रहेंगे। दोस्तों, इसमें थोड़े ज़्यादा ही पैसे लगते हैं। देखिए, फिर ये मैंने एक आर्चर क्वीन टावर को बिल्ड कर लिया है। देखिए, आप फिर से क्लिक करेंगे तो आप फिर से अपने एरिया में पहुंच जाएंगे। फिर आप किसी भी चीज़ को यहाँ पे भी रीबिल्ड कर सकते हैं। देखिए, यहाँ पे अलग होगा। और थैंक यू दोस्तों थैंक यू फ्रेंड्स फॉर वॉचिंग माय वीडियो। आप ज़रूर सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को और भी नई वीडियो देखने के लिए।